हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं आपके लिए क्या हूँ दी 8 बेस्ट एक्सप्रेसो कॉफ़ी मेकर मशीन्स इन इंडिया विद प्राइस लिस्ट के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं नंबर 8 से। नंबर 8 पे है मॉर्फी रिचार्ज का फ्रेस्को 800 वाट का एक्सप्रेसो मेकर, जिसकी कीमत है करीब 3730 रुपये। और गाइस मैं बताना चाहूँगा जितने भी मॉडल्स की डिटेल्स हैं इन कॉफ़ी मेकर की विद प्राइस के साथ इस वीडियो में शेयर कर रहा हूं, और आशा करता हूं आपको अपना बेस्ट कॉफ़ी मेकर इधर से मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक या सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो में बने रहिए पूरी लिस्ट के लिए।